Dear learners, welcome back. Now, we take an example or question, write the matrices. Question is, if the element in the ith row and jth column of 2 cross 3 matrix, A is given by I plus 2j upon 2, write the matrix A. Here, we have given A. Is I plus 2j upon 2 and the order of the matrix is given 2 cross 3. So I have the maximum value 2 and j have the maximum value is 3, that is 1 or 2, 1, 2 or 3. When we take I equal to 1 and j equal to 1, we get 1 plus 2 cross 1 over 2, this is 3 by 2. When I equal to 1 and j equal to 2, we get 1 plus 2 cross 2 upon, that is 5 by 2. When I equal to 1 and j equal to 3, we get 1 plus 2 into 3 upon 2, this is 7 by 2. When we take I equal to 2, j equal to 1, we get 2 plus 2 cross 1 upon 2, this is 2 plus 2, 4 by 2 is 2. I equal to 2, j equal to 2, we get 2 into 2 plus 2 into 2 over 2, 6 by 2 is 3. And when I equal to 2 and j equal to 3, we get 2 plus 2 into 3, 8 by 2 is equal to 4. So, now we write the matrix A is equal to, when I equal to 1, j equal to 1, that is A11. Value of A11 is 3 by 2. When I equal to 1, j equal to 2, A12. First row, second column is 5 by 2. When I equal to 1 and j equal to 3, A 1 3, this is 7 by 2. I equal to 2, j equal to 1, A 2 1 is 2. I equal to 2 and j equal to 2, that is A 2 2 is 3. When when I equal to 2 and j equal to 3, A 2 3, this is 4. So matrix A is 3 by 2, 5 by 2, 7 by 2 and 2 3 4. The order of the matrix is 2 cross 3. Now we will discuss about types of matrices. Matrix and matrices. When we take single matrix, this is called matrix, and the plural of matrix is matrices. Aavyuh ka jo bahuvachan hai, wo matrices hai. First is row matrix. A matrix is
said to be a row matrix if it have only one row. That is, if in a matrix m equal to 1. If m have the value 1, then the matrix is called row matrix. यदि पंक्तियों की संख्या एक हो, m का मान एक हो जाए, तो जो भी आप व्यू आपको दिया हुआ है वह पंक्ति आप व्यू कहलाएगा. एग्जाम्पल 1, 2, 3, 4 और 1, 2. अनदर एग्जाम्पल इज 1, 2, 3, 4. When m equal to 1, इन सारे एग्जाम्पल पे जो m की वैल्यू है वो 1 है. दिस इज 1 क्रॉस 3, दिस इज 1 क्रॉस 4 एंड दिस वन इज 1 क्रॉस 2. द वैल्यू ऑफ m इज 1. सेकेंड इज कॉलम मैट्रिक्स. When n हैव द वैल्यू 1, जब n की वैल्यू 1 हो जाए, a matrix is said to be a column matrix if it have only one column. Example 1, 2, 3. Number of rows is 3 and column is 1. So this is 3 cross 1 column matrix. Another example 1, 2. Number of rows is 2 and column is 1. This is a matrix of 2 cross 1, 1, 2, 3, 4. This is a matrix of 4 cross 1. जब n की वैल्यू 1 हो जाए. Another is rectangular matrix. आयताकार आप व्यू, rectangle. In a rectangle, we have length and the breadth. When the length is not equal to the breadth, L does not equal to B, then two-dimensional shape is called rectangle. In this case, when M does not equal to N, this type of matrix is known as rectangular matrix. जब M और N का मान अलग-अलग हो, example, a matrix which have two rows and three column, 2 cross 3, or 1, 2, 3, 1, 4, 5. Number of rows is 3 and column is 2. M is different than N. m और n का मान अलग अलग है, तो इस टाइप की मैट्रिक्स को हम रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं. नाउ जीरो और नल मैट्रिक्स. ए मैट्रिक्स इज सेट टू बी ए नल मैट्रिक्स और जीरो मैट्रिक्स व्हेन ऑल द एलिमेंट्स इन द मैट्रिक्स आर जीरो. यदि आप व्यू के अंदर जो भी नंबर दिए हुए हैं उनका मान जीरो है, कोई भी संख्या नहीं दी हुई है, तो उसे हम नल मैट्रिक्स कहते हैं. एग्जाम्पल 0, इसे मैट्रिक्स के अंदर रिप्रेजेंट करो या नहीं करो, क्योंकि नल मैट्रिक्स है, कोई भी वैल्यू नहीं होती. इफ यू टेक 2 क्रॉस 2 मैट्रिक्स, दैट इज 0, 0, 0, 0, और 2 क्रॉस 3 हम अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, अपनी नीड के अकॉर्डिंग जीरो मैट्रिक्स को चेंज कर सकते हैं. ये भी नल मैट्रिक्स है, ये भी नल मैट्रिक्स, और ये भी नल मैट्रिक्स है. नल मींस कुछ भी संख्या उसके अंदर नहीं है. लास्ट वन इज ए स्क्वायर मैट्रिक्स. ए मैट्रिक्स इज सेट टू बी
a square matrix when m is equal to n. जब m और n दोनों का मान बराबर हो तो वहां पर को जो हमें मैट्रिक्स जो आव्यूह मिलता है वो वर्ग आव्यूह मिलता है. टू क्रॉस टू, टू टू, थ्री थ्री. नंबर ऑफ रोज इज टू एंड नंबर ऑफ कॉलम इज टू, टू बाय टू. और थ्री क्रॉस थ्री, वन टू थ्री, थ्री टू वन, फोर टू वन. नंबर ऑफ रोज इज थ्री एंड इक्वल टू नंबर ऑफ कॉलम्स इज थ्री. फर्स्ट रो, सेकेंड रो, थर्ड रो एंड दिस वन इज फर्स्ट कॉलम, सेकेंड कॉलम एंड थर्ड कॉलम. नाउ डायगोनल मैट्रिक्स विकर्ण आव्यूह. A square matrix is said to be a diagonal matrix if all element other than those occurring in the principal diagonals are zero. Principal diagonal जो मुख्य विकर्ण है उसके अलावा जितने भी अवयव होंगे वो सारे के सारे जीरो होने चाहिए. Example देखें. In the principal diagonal, when I is equal to j. I और J का मान जहां पर को बराबर है वो डायगोनल मैट्रिक्स की प्रिंसिपल डायगोनल कहलाते हैं. दिस थ्री इज ए वन वन, जीरो इज ए वन टू, थर्ड वन इज ए वन थ्री. ए वन वन, ए टू टू, ए थ्री थ्री. इन्हें तीन के अलावा जो एलिमेंट हैं वो सारे के सारे जीरो हैं. ये देखिए, ए टू वन, ए थ्री वन, ए थ्री टू, ए वन टू, ए वन थ्री. आई इक्वल टू जे वहां पर को आपके पास एलिमेंट. व्हेन आई इज नॉट इक्वल टू जे इट हैव द वैल्यू इज जीरो. जब आई और जे का मान डिफरेंट हो उसके लिए जो एलिमेंट है मैट्रिक्स की उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए. सेकंड एग्जांपल देखें. ए वन वन, ए टू टू, ए थ्री थ्री, ए फोर फोर. इसके अलावा जो भी एलिमेंट हैं ए वन टू, ए वन थ्री, ए वन फोर, ए टू वन, ए थ्री वन, फोर वन, ये सारे के सारे जीरो हैं. दिस टाइप ऑफ मैट्रिक्स इज कॉल्ड ए डायगोनल मैट्रिक्स. नाउ स्केलर मैट्रिक्स. ए डायगोनल मैट्रिक्स इज सेट टू बी ए स्केलर मैट्रिक्स इफ ऑल एलिमेंट इन प्रिंसिपल डायगोनल्स आर इक्वल टू सम नॉन जीरो कांस्टेंट. यदि किसी डायगोनल मैट्रिक्स पे जो भी एलिमेंट है वो किसी न किसी रूप पे किसी स्केलर के द्वारा मल्टीप्लाई होते हैं तो उस टाइप की मैट्रिक्स को हम स्केलर मैट्रिक्स कहते हैं. स्केलर मीन्स किसी एक कॉन्स्टेंट से हम उसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं. इन द फर्स्ट एग्जाम्पल, माइनस थ्री, जीरो जीरो, जीरो माइनस थ्री, जीरो जीरो, जीरो माइनस थ्री. देखिए, ए वन वन इज माइनस थ्री, ए टू टू इज माइनस थ्री, ए थ्री थ्री इज माइनस थ्री एंड ए वन टू व्हेन I is not equal to J, it have the value is 0. That means Aij is 0 when I does not equal to I does not equal to J. In the first case, when we take minus 3 as a common, we get minus प्लस वन, जीरो जीरो. व्हेन वी टेक माइनस थ्री फ्रॉम सेकेंड रो वी गेट जीरो वन
जीरो. व्हेन वी टेक माइनस थ्री फ्रॉम थर्ड रो वी गेट जीरो जीरो वन. दिस वन इज ए डायगोनल मैट्रिक्स. प्रिंसिपल डायगोनल के अलावा सारे के सारे एलिमेंट के जीरो हैं. एंड माइनस थ्री इंटू माइनस थ्री इज पॉजिटिव नाइन. पॉजिटिव नाइन मल्टीप्लाइड विद माइनस थ्री वी गेट माइनस 27. सो दिस मैट्रिक्स बिकम 100 010 001 एंड द होल मैट्रिक्स इज मल्टीप्लाइड बाई ए स्केलर विच इज इक्वल टू माइनस 27. दिस टाइप ऑफ मैट्रिक्स इज नॉन एज स्केलर मैट्रिक्स या अदिस ऑब्वियू. नाउ इक्वल मैट्रिक्स समान ऑब्वियू. व्हेन टू मैट्रिसेस आर सेट टू बी इक्वल मैट्रिक्स इफ दे आर ऑफ द सेम ऑर्डर एंड इफ देयर क्रॉसपोंडिंग एलिमेंट्स आर ऑल्सो इक्वल. फर्स्ट कंडीशन इज दे हैव द सेम ऑर्डर. दैट मीन्स ए मैट्रिक्स ए इज इक्वल टू सपोज ए आई जे एंड सेकेंड मैट्रिक्स बी इज इक्वल टू बी आई जे आर कॉल्ड इक्वल मैट्रिक्स व्हेन द ऑर्डर ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स एम क्रॉस एन एंड ऑर्डर ऑफ सेकेंड मैट्रिक्स एम क्रॉस एन इज सेम. दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए. सेकेंड देयर क्रॉसपोंडिंग एलिमेंट्स आर ऑल्सो इक्वल. जो उनके एलिमेंट हैं दैट मीन्स ए वन वन ए टू वन एंड दिस इज सो ऑन टू ए एम एन. This is equal to A11 is equal to B11, A21 is equal to B21, AMN is equal to BMN. Means all the elements in the matrix are equal, then we can say the given matrix are in equal. यदि सारे के सारे अवयव समान हो तभी दो मैट्रिक्स को हम सेम कह सकते हैं. एग्जाम्पल डिटरमाइन वैल्यू ऑफ द वेरिएबल्स. हमें वेरिएबल जो है इस मैट्रिक्स पे एक्स उसको कैलकुलेट करना है. इन द फर्स्ट एग्जाम्पल वी हैव ए मैट्रिक्स. द एलिमेंट ऑफ दिस मैट्रिक्स इज एक्स एन फाइव एंड दिस इज इक्वल टू 2n 5. Here we have given first matrix is equal to second matrix. Order of first matrix is 1 cross 2 and the order of this matrix is 1 cross 2. So first condition is satisfied. Second, all the elements of the corresponding matrices should be equal. So x is equal to 2 and 5 equal to 5. So the answer is x have the value is 2. For second example x is equal to 4 and 3 is equal to y. Order of this matrix is 2 cross 1 and the order of this matrix is again 2 cross 1. So A11 is equal to B11, A21 is equal to B21.
2, 1. So the value of x is 4 and y is 3. For this, x is equal to 1 and minus y is equal to 5. Or y here, the value is minus 5. Transpose of a matrix. The transpose of a given matrix A is formed by interchanging the rows and the columns. यदि हम पंक्तियों और स्तंभों का स्थान आपस में बदल दें तो हमें transpose of matrix find out होता है and it is denoted as. Suppose we have matrix A is Aij m cross n. When we change the rows and column Aji and the order is n cross m. इसके order को हम क्या कर रहे हैं? चेंज कर रहे हैं एंड इट इज डिनोटेड एज ए ट्रांसपोज ए के ऊपर पे टी और ए ट्रांसपोज ए के ऊपर बार लगा के भी हम इसको चेंज करते हैं. स्केलर मल्टीप्लिकेशन ऑफ ए मैट्रिक्स कि मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई किया जाता. व्हेन ए मैट्रिक्स इज मल्टीप्लाइड विद ए स्केलर देन ईच एलिमेंट ऑफ द मैट्रिक्स इज मल्टीप्लाइड विद द सेम स्केलर. इससे पहले हम स्केलर मल्टीप्लिकेशन करें ट्रांसपोज का एक एग्जांपल देख लेते हैं. सपोज वी हैव ए मैट्रिक्स ए एंड दिस इज द एलिमेंट ऑफ दिस मैट्रिक्स इज 1, 2, 3. So A transpose order of this matrix is 1 cross 3. When we change rows into column, is पूरे row को column पे change कर दे, so this becomes 1, 2, 3. Order of this matrix is 3 cross 1. Row 1, 2, 3. इसको कन्वर्ट कर दिया कॉलम पे, जो फर्स्ट रो है हॉरिजॉन्टल लाइन को कन्वर्ट कर देना है वर्टिकल लाइन पे, तो आपका जो मैट्रिक्स आपको फाइंड आउट होगी वो ट्रांसपोज फाइंड आउट होगा. नाउ स्केलर मल्टीप्लिकेशन. व्हेन ए मैट्रिक्स इज मल्टीप्लाइड विद ए स्केलर देन ईच एलिमेंट ऑफ द मैट्रिक्स इज मल्टीप्लाइड विद द सेम नंबर. यदि हमारे पास कोई एक मैट्रिक्स है उसे हम किसी एक नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं और कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं देन ईच एलिमेंट ऑफ द मैट्रिक्स इज मल्टीप्लाइड बाय दैट नंबर. सपोज वी हैव ए मैट्रिक्स ए, लेट्स टेक ए मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 2 क्रॉस 2. एलिमेंट इज ए बी C and D. Now multiply this matrix by 5. So we get 5 A or this is 5 A B C D. Order remain same 2 cross 2. Each element of the matrix is multiplied by the scalar, so the final matrix is 5A, 5B, 5C and 5D. तो हर एक एलिमेंट उस स्केलर से मल्टीप्लाई हो जाता. एलजेब्रिक ऑपरेशंस ऑफ मैट्रिसेज. फर्स्ट इज एडिशन ऑफ मैट्रिक्स.
we can add two matrices A plus B. So we get, suppose C. First condition is order is same. Order दोनों का same होना चाहिए, तभी हम किसी भी matrix को add कर सकते हैं. Suppose we have a matrix A is A B C D, B is E F G H. Order of A is 2 cross 2 and order of B is 2 cross 2. When we add A and B, we get A, B, C, D. This is the element of first matrix. When we add D, the first element of first row, first column is E. So A is added with E, B and F. So B plus F. Second row, first column C, and second row, first column in B is G. So we get C plus G. Second row, second column is D in first matrix, and element is H in B is H. So we get D plus H. So A plus B, which is equal to C, and the value of C is A plus E, B plus F, C plus G, and D plus H. Subtraction of matrices, same. जहां प्लस यूज किया है उसको हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे. ए प्लस बी ए माइनस बी. दैट इज ए माइनस बी इज इक्वल टू ए प्लस ऑफ माइनस बी. सब्सट्रैक्शन पे हम उसके साइन को क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं. डियर लर्नर्स, आज हमने मैट्रिसेज पे, मैट्रिसेज क्या होते हैं, उसकी प्रॉपर्टी क्या है और कुछ टाइप्स पढ़े. अभी हम कुछ एल्जेब्रिक ऑपरेशन देख रहे थे और इसकी नेक्स्ट क्लास पे हम अपने मैट्रिसेज के टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे. थैंक यू.